अगर पूरी दुनिया एक साथ स्नीज करे तो क्या होगा? सबसे पहले 8 बिलियन लोग एक सेकंड में हवा को ब्लास्ट जैसा पुश करते हैं। एक स्नीज एवरेज 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आती, बट जब सब एक साथ करें एयर प्रेशर स्पाइक हो जाता। फिर एटमॉस्फेयर में एक मैसिव साउंड वेव क्रिएट होती, एक्सेप्ट ये वेव सिर्फ एक लाउड थंडर जैसा बूम बन पाती है। सिटीज में विंडो हल्की वाइब्रेट करती है, एनिमल्स सडन शॉक से पैनिक होते, एयर पोल्यूशन मोमेंटली स्प्रेड हो जाता क्योंकि डस्ट और पार्टिकल पर लिफ्ट हो जाते। मतलब पूरी दुनिया स्नीज करे तो प्लेनेट सफर ही रहेगा, बस नॉइस थोड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड लेवल का होगा।